रिस्पॉन्स आ रहा है टीजर पे एंड इट्स लुकिंग ग्रेट. सो एक्सपेक्टेशंस ऑब्वियसली फुल सॉन्ग से ज़्यादा बढ़ गई है. सो आई होप कि अच्छा हो, यू नो, बिकॉज लगा नहीं था कि क्या आने वाला. In fact, I think it was a surprise for us. Yeah, it was. And, you know, my reaction was like, yeah. और जब से देखा है अब हम पीछे पड़ गए कि आप म्यूजिक वीडियो दिखा दो, हमको तो टीज मत करो कम से कम. नहीं, हमने भी म्यूजिक वीडियो नहीं देखा है, बट हमको पता है हमने कैसे शूट किया है. सुबह 6 बजे उठे थे एंड इट वाज क्वाइट हार्ड. मेरी ड्रेस बहुत छोटी थी एंड आई वाज आई हैड टू डांस एंड आई वाजंट फीलिंग वेल दैट डे, बट इट वेंट सो गुड. Yeah, he had to deal with me. No, we had an absolutely fun time. मिनी कूपर के साथ तो हमने बहुत गाड़ी चलाई है. Yeah, that was day two, and then we got to spend a lot of time on motorcycles, on good scenes, and I think the best part was that restaurant also. We were chilling in the evening, so I think हमारे लिए मिनी हॉलिडे के अंदर वर्क हो गया. We were shooting at the restaurant. She's very good. Yeah, she's a boss girl. We like that. That's how you should be. And she and Karan are like the perfect. I'm all for female bosses, so she is super good. Okay, then I'm going to be on Karan's side. Karan's also one of the big guys. He's the OG boy. Yeah, my OG bro. So yeah, I think she's a perfectionist. She's, you know, she always gives you that confidence, and she's also very honest, right, like with what she wants. So she's hands on. Yeah, huh. So touch wood, I think I know Surbhi for almost 10-11 years now, Kabuli ke dinon se, and we are so happy and so proud, and my god, the kind of success, the way she works, and the unfiltered boss girl. So touch wood, it's she's one of the best. She's a boss girl. And what is the best thing in Janja? She's very kind. I think the team itself, the core team, is very passionate and magical, and that's why the teaser is so good. Because when your team is so good and passionate, then the product is always good. So I think the team was the best part. It's yeah, the team. One of the main men of the team standing right there. Look at this superstar right here. Huh? There are so many superstars. In fact, yeah. I think you all should take an interview with the whole gang. So they'll tell you how much fun it was and what all we had to go through, right, man? Yeah. It'll be a great. It's a catchy song, you know. Music, besides the music, the song is very catchy. We've shot it well. So overall, I think it's a 10/10. And I hope everybody loves it. I think the timing is perfect. It's December, it's a party time, it's a party song, and it'll definitely have you grooving. And to all the young ones out there, please apne gaadiyon mein bhar bhar ke lamba bajao, ruk kyunke bajao aap. Touchwood, as actors we are always gunning for the next project. Fans hamare saath hain, he's already shooting for a new show. touchwood. Yeah, very very soon. Any touchwood for your lovely fans. Any hint, guys, I never make you wait too long, and I won't either. Give me 1 month's time. I'll be back on sorry, your screen at 9:30 p.m. I broke the news. So yeah, I'll see you within a month. Patte again, mere to koi plan nahi hai is baar, to kuch bhi nahi hai iske hoge isko puchho. Main ye saal बहुत सेलिब्रेट करने वाला हूँ, पता नहीं कहाँ होऊंगा, ढूंढ सको तो ढूंढ लेना. और जहाँ पे भी ये गाना आपको सुनाई देगा उसके आसपास कहीं ना कहीं. Well, it's December, so happy holidays. Have a great Christmas. Play the song. I hope you enjoy the song. And yeah. Merry Christmas, Happy New Year, and have a lovely 2025 as well. Happy holidays. And thank you. क्या है, क्यों है वो, पीछे की कहानी बाद में नहीं, बट वेरी ऑनेस्टली इट वॉज टाइम के ठीक है, आप अपना बहुत मेहनत और दिल से एक प्रोडक्शन हाउस खोलते हो, म्यूजिक लेबल खोलते हो, और यहीं पे मैंने और मेरे पति देव ने मिलके ये जो किया है, मिलके बहुत गैदर्ड करेज एंड स्ट्रेंथ टू ओपन आवर म्यूजिक लेबल. तो अब काम ऐसा था कि अकेला बेचारा कितना ही कर लेगा. अब मैं पिछले में तो एक्ट कर रही थी, तो मेरे पास कोई वो नहीं था रीज़न कि मैं कोई प्रोडक्शन में काम में घुसूँ. इस गाने पर मैं फुल ऑन
एज अ प्रोड्यूसर सेट पे थी. गोवा हमने शूट किया ये गाना. बहुत ही अमेजिंग विजुअल्स है और एकदम परफेक्ट टाइम पे लॉन्च हो रहा है. दिसंबर इज अ मंथ, साल खत्म होने वाला है. मैं जैसे ही नवंबर दिसंबर आने लगता है, दिवाली आने लगती है, मेरा मन हो जाता है पार्टी मूड. तो मैंने करण को पहले ही बोला था हम एक पार्टी वाला गाना बनाएंगे. एंड गाने पर डांस करेंगे इस बार. और इस बार हम अपने दिसंबर न्यू ईयर की पार्टी में इसी गाने पर डांस करेंगे क्योंकि 9 को लॉन्च हो रहा है. एंड गाने का नाम है जाने जान. और जान क्यों? क्योंकि जान हम एक दूसरे को बोलते हैं, बुलाते हैं, बुलाते यस. तो जाने जान है गाने का नाम. जाने जान, जाने जान, थोड़ा तो आपने टीजर में देख ही लिया होगा. एंड या एज अ डायरेक्टर, अरे बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा मेरा. वेरी ऑनेस्टली डिफिकल्ट तो सब चीज़ होती है, बट जब ये सब चीज़ें ओवरकम करके आप कुछ अचीव कर पाते हो, देन वो जो सेटिस्फैक्शन मिलता है ना, दैट इज़ अनदर लेवल. सो बहुत मज़ा आया मुझे डायरेक्ट करना. पहली बार किया, काफ़ी हेल्प रही, मतलब जो हमारे डी ओ पी सर हैं उनकी गाइडेंस रही, ऋषिकेश गांधी जी, एंड मेरे जो टीम है, को टीम है जिन्होंने मेरे साथ को डायरेक्ट किया है, उनका हेल्प बहुत रहा. बिकॉज क्या है, डायरेक्ट फ्रेम टू फ्रेम सेट करना एक अलग चीज़ होती है और टेक्निकल समझना एक अलग चीज़ होती है. तो कोई उसका कोर्स तो किया नहीं है, बट जो दिमाग में था वो डालते गए हम लोग. एंड आई थिंक अल्टीमेटली आई रियलाइज पैशन मैटर्स. अगर आप पैशनेट है किसी चीज को लेके ना, आप सब कर सकते हैं. हां, राइट. एंड एक ये टीम एफर्ट था, इंडिविजुअली हम कुछ नहीं कर पाते, टीम थी हमारे साथ, एक अच्छी कमराडरी बैठी सबके साथ, तो ये अचीव हो पाया. ये क्लिप जो आया है टीजर में, वो ये इनको भी नहीं पता था कि ये टीजर में आने वाला है. ये इनके लिए सरप्राइज था. ये इन्हें पता नहीं कैसे ब्लेंड किया है. खैर, मैं कोई मेन लीड भी नहीं हूँ, ना मैं सेकंड लीड हूँ, मैं कोई लीड ही नहीं हूँ इस गाने में. इसके पीछे की कहानी है ना, जब पूरा गाना आएगा ना, तब मैं बताऊँगी. ये मेरा एक तरीके का, कैसे अभी मैं बता दूँ ना क्यों मैंने किया. नहीं, मैंने तो इसलिए किया बिकॉज क्या है ना कि एक बहुत पहले जब बचपन में हम मूवीज़ देखते थे ना, तो उसमें कोई कोई मूवीज़ में ना कोई कोई एक्टर्स आ जाते थे, उनको वो लकी चार्म बोलते हैं या कुछ बोलते हैं ऐसे. तो मेरा मोटिव ये था कि हमारा जो वीडियो है, तीन वीडियो हो गया अब तक, चार हो गया सॉरी, एक पहले शादी का था, फिर है तमन्ना, फिर जिक्र तेरा, उन सब में सुरभि जी थी, भले छोटे छोटे या कोई कोई हिस्सों में या कभी मेन लीड में, बट थी. तो इसमें नहीं होना से बेटर है, मैंने बोला एक कोई हल्का सा सेगमेंट भी डाल दे तो यू नो, एक वो सुपरस्टिशियस चीज़ है, बट ठीक है. वो तो कहते हैं ना, सुभाष घाई सर भी तो अपने पिक्चर में फीचर करते हैं. हाँ, I meant जैसे करण जोहर हैज काजोल एंड यू नो, that way I meant. तब क्या करेगा, कहीं से और फोटो निकाल के डालेगा, स्टॉक शॉट डालेगा. चलो ठीक है, क्योंकि जब मैं एग्जैक्टली आप बहुत क्लोज हैं ये जानने के लिए कि मैं वहाँ क्यों हूँ उस क्लिप में. जब आप एक्टर हो, प्रोड्यूसर तो आप बहुत बाद में अभी बने हो, बन रहे हो, अभी तो सीख रहे हो, जान रहे हो, और जब आपके सामने आपके बहुत ही पुराने डीओपी कोई दो एक्टर्स के को फ्रेम में सेट कर रहे हैं, आपको लाइफ में फोमो होता है. फोमो समझते होंगे आप, फियर ऑफ मिसिंग आउट, फोमो. और मैं पूरे दिन उस दिन शूट करते करते ना, प्रोड्यूसर बन बन के मैं बाल ऐसे ऐसे खींचने वाली थी, बस इतना ही बचा था. मैंने कहा मैं वो कब कैमरा के आगे आऊंगी, जैसे अभी मैं कैमरा के आगे हूँ. मेरे लिए दिस इज अ सरियल फीलिंग, आई वाज बीइंग एन एक्टर. एंड फिर एक पॉइंट पे मैंने बस जैसा लेट लूज, तो बहुत जलन होती है. बिकॉज बट मैं जिस जो काम कर रही हूँ बिहाइंड द कैमरा, बीइंग अ प्रोड्यूसर, मैनेजिंग अ शूट, आई थिंक वो बहुत मुश्किल है. अब मैं सारे प्रोड्यूसर्स के साथ सिंपथी भी, सिंपथी क्या, आई रियली अंडरस्टैंड वेयर दे कम फ्रॉम. हम सुनते ना कहानियाँ, ये एक्टर ने ये टेंटर थ्रो किया, ऐसा हुआ प्रोडक्शन हाउस के साथ, ये वो. बट आई अंडरस्टैंड नाउ फ्रॉम बोथ पर्सपेक्टिव्स, एज एन एक्टर, एज अ प्रोड्यूसर. एंड ये बहुत ज़रूरी था शायद, और मेरे इस काम का जरिया मेरा पति होना था शायद. मैं तो अकेले ही, इतना स्ट्रेंथ नहीं है मुझ में या इतनी ताकत नहीं है कि मैं प्रोड्यूसर अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊँ. इसने मुझे पुश किया शायद, इसलिए आज मैं यहाँ हूँ. और अब मैं टोटली रिलेट करती हूँ बहुत सारी चीज़ों से, अभी तो बस शुरुआत है. बट यार मेरे डायरेक्टर बनने का जरिया भी इनसे निकला है, नहीं तो मैं कहाँ, कौन सी इंडस्ट्री से मैं आता हूँ और मैं कौन सी इंडस्ट्री में, बिजनेस बैकग्राउंड के हैं और कहाँ ये अब क्या. ठीक है, अच्छी बात है. हाँ, वो भी है. और मुझे ऐसा लगता है कि कुछ लोग अपनी आपकी लाइफ में आने होते हैं. आप मेरी लाइफ में 14 साल पहले आ गए थे. मेन चेंजेस के पूरे बेड को ऑक्यूपाई करके सोते हैं. दूसरा चेंज मैंने ये देखा है, चेंज नहीं, मैंने एक हैबिट देखी है कि अगर आपके घर पे आप कोई चीज़ यूज़ करते हैं, समझो आप पेस्ट यूज़ करते हैं, वो पेस्ट ख़त्म हो जाएगा तो आप उसको कहाँ फेंकते हैं? डस्टबिन. हमारे घर पे वो पेस्ट ख़त्म हुआ कम से कम एक हफ्ता वहीं पर रहेगा, उसी स्पॉट पर, वो डस्टबिन में नहीं जाएगा.
पता नहीं या तो उसकी मूर्ति बनेगी या उस पे हार चढ़ेगा। वो मैं बता दूं क्यों नहीं जाता है, वो इसलिए नहीं जाता बिकॉज मैंने एक दो बार ऐसे कर दिया है। मेरे लिए पेस्ट जब ऐसे दबा के उसको जब तक वो निकल रहा मैं मेहनत नहीं करूंगा, अगर खत्म तो खत्म। इनको ये है कि वो बेलन लेके पेस्ट को मारेंगी फिर उतना भी पॉइंट निकलना चाहिए। इसलिए मैं जब तक वैल्यू समझती जब इनका अप्रूवल नहीं आएगा तब तक मैं फेंकूंगा नहीं उस चीज को, इसलिए मैं रखा है। तेरे शैम्पू तो मैंने यूज करती, तेरा शैम्पू तेरा, यहाँ पे आप झगड़ा करवाने वाले हैं तो बता दीजिए। देखो प्लान नहीं करते, वेरी ऑनेस्टली क्रिएटिव वाला ना एक ऐसा जोन है जैसे हम भी ऑडियो में जब बैठते हैं, मैं और मेरी टीम, हम ऑडियो डिसाइड करते हैं, इवन सुरभि जी भी साथ में बैठते हैं, तो हम एक वाइब पकड़ लेते हैं। अब वो वाइब कभी पार्टी सॉन्ग की तरफ भी चले जाएगा, कभी सैड की तरफ भी चले जाएगा, सो डिपेंड्स ऑन दैट। फिर हम धीरे धीरे उसको क्रिएट करना चालू करते हैं। ऑल्सो मतलब ये कोई ऐसा हमने प्लान नहीं किया था कि हम इस बार पार्टी सॉन्ग, शायद ये किसी को पता नहीं होगा, ऑफकोर्स जब गाना आएगा तो अलग होगा, बट ये वाला गाना जो है ये इट वॉज सपोज टू बी अ वेरी रोमांटिक कवाली सॉन्ग आप अचानक जब बन रहा था, बट फिर पता नहीं मेरे दिमाग में क्या आया, लाइक नहीं हमारे जो प्रोड्यूसर है, म्यूजिक प्रोड्यूसर, उनको मैंने बोला कि नहीं अभी इसको चेंज करते हैं पार्टी सॉन्ग में, बिकॉज हमें खुद को हमारी इमेज से थोड़ा सा कॉन्ट्रडिक्ट करना था, कट करना था हमारी इमेज। जैसे जिक्र तेरा में बहुत ही रोमांस, एकदम तहजीब वाला रोमांस था, एंड सैड गाना था, स्लो गाना था, बहुत ड्रामा था। इसमें वी वांटेड, एज शी सेड, वांटेड टू लेट लूज, पेपी हो आज का गाना, आज लोग दिसंबर के सीजन में तो सुने और थ्रू आउट लाइफ में सुने, स्पेशली जो हमारा यंग जनरेशन है वो ज्यादा कनेक्ट कर पाए इससे। और एक्चुअली म्यूजिक लेबल खोलने का आइडिया भी ये होता ना कि अगर आप एक ही तरीके का काम करते रहोगे तो आप भी पक जाओगे, पब्लिक भी पक जाएगी। वेरिएशन एक्टिंग में भी यही होता है, मैं एक रोल करती रहूंगी पूरा साल या मैं एक ही प्रोजेक्ट या कम्फर्ट में खेलती रहूंगी तो मुझे मजा नहीं आएगा। तो वैसे ही गानों में भी एक्सपेरिमेंट करना, जॉनर्स में एक्सपेरिमेंट करना इज आई काइंड ऑफ इज इम्पोर्टेंट। मतलब मैं ऑडियंस से क्या एक्सपेक्ट कर रही हूँ, अब देखिए अब प्रॉब्लम क्या होता है कि मैं अपने में लाइक आई सेड कि एक आपने भी कहा कि मेरा नाम है, चलो लोग मुझे पहचानते हैं, अब मैं बेकार काम करूँगी तो मैं कहाँ मुँह दिखाऊँगी। तो जब मैंने कभी एक्टिंग में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया तो मैं प्रोडक्शन में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकती। तो जब आप इसका प्रोडक्शन वैल्यू देखेंगे, पहला गाना हमने एक नए लेबल के लिए, मैं चाहती मैं लोनावला में जाके शूट कर लेती, मैं चली गई सीधे कश्मीर पहला गाना शूट करना। I kind of feel that I wanted to use the best of the camera, I wanted to use that kind of production value, I wanted to give that song that elevation. Zikr Tera ki baat kar rahi hu main, and now with the second song maine kaha ab kahin yahi kar lete hain shoot karne ka, no ab main party gana banaunga to main Goa mein jaun. To ye sari cheeze एक प्रोड्यूसर भी समझता है और जो नॉर्मल ऑडियंस है वो भी समझेगी कि हर चीज़ लॉजिस्टिकल कॉस्ट है, ये कॉस्ट है, कैमरा कॉस्ट है और सब कुछ क्या वहाँ थोड़ा ना मिलता है, मुझे बॉम्बे से सब लेके जाना पड़ा। तो मेरा ऐसा है कि क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगी, चाहे वो मैं एक्टर हूँ तब भी परफॉर्मेंस में नहीं होगी, चाहे मैं प्रोड्यूसर हूँ तब भी प्रोडक्शन वैल्यू में नहीं होगी। जब आप ये गाना नौ को देखेंगे आप कहेंगे ये गाने पे खर्चा किया है जो वर्थ है, आप उसका अब जब लोग समझेंगे तो इसमें बहुत सारे टेक्निकल टर्म्स होते हैं, मिक्सिंग मास्टरिंग गाने का, DI, कलरिंग, सब कुछ, एवरी एस्पेक्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड दैट्स व्हाट वी हैव ट्राइड टू काइंड ऑफ अचीव। देखो प्रोड्यूसर कैसे वर्ड्स DI, कलरिंग, मिक्सिंग, मास्टरिंग, ठीक राउंड। क्या सरप्राइज आगे है आपके लेवल पे? सब हम भी वेट कर रहे हैं कि लाइफ और क्या सरप्राइजेस दे हमें, बिकॉज ये वन डे एट अ टाइम। हाँ, एक साल पहले आप मुझसे पूछते कि मैं अगर कोई गाना डायरेक्ट कर पाऊंगा तो आई वुड से नहीं यार, वो तो मेरा एक साल पहले मेरे को तो ये नहीं पता था हम 6 महीने पहले शादी कर लेंगे, 8 महीने। हाँ हमें ये सारी चीजें ना, और ये साल थोड़ा रोलर कोस्टर भी रहा है हमारे लिए, हमारे साथ बहुत कुछ हुआ, और शादी हो गई, हमने इतना ट्रैवल भी किया इस साल, साथ में गाने भी बना दिए, तो इट हैज़ बीन अ वेरी टचफुल, बहुत ही इवेंटफुल ईयर रहा है। एंड आप अब भी पूछेंगे आगे क्या आने वाला, तो हम कुछ नहीं बोल पाएंगे। मुझे ना एक्टिंग का पता था, मुझे नहीं पता था मैं अपोलिना में एक छोटा कैरेक्टर करूँगी या कैमियो दूंगी, तो अपोलिना सब देख रहे होंगे आई होप कलर्स पे, मेरे पहले 2 एपिसोड में काम है, प्लीज़ देखिए एंड शो को बहुत प्यार दीजिए। सॉरी एक सॉफ्ट प्लग इन था बट अपने काम को हम भी चाहते हैं लोग देखें, क्यों नहीं।